Subscribe Adda 24/7 and press the bell icon. गुड इवनिंग एवरीबॉडी, जय महाकाल। आ जाइए सब लोग, आ जाइए। शुरुआत करते हैं क्लास की। वर्क एंड टाइम एक चैप्टर है जहाँ से सवाल आते हैं कार्य और मजदूरी। ध्यान से समझ लीजिए। वर्क एंड टाइम सवाल आते हैं यहाँ से आपका एक इसका दो जो दूसरा पार्ट है, भाग दो, जिसको हम बोलते हैं कार्य और मजदूरी, ये यहाँ से। तो वर्क एंड टाइम से कम 2 से 3 सवाल आ जाता है, ठीक है। और आज मैं बहुत अच्छा कंसेप्ट प्यारे बच्चों इसमें सिखाऊंगा। ऐसा कंसेप्ट मेरे प्यारे बच्चों जिसको सीखने के बाद आप ये कहेंगे कि सर मज़ा आ गया, कम से कम जो ना बहुत तगड़ा शॉर्टकट सिखाऊंगा इसमें काम करने का, ठीक है। भाई कुछ आदमी 10 आदमी 20 लड़के किसी काम को इतने दिन में करते हैं। देखिए मेरा जो कॉन्सेप्ट है वो शॉर्टकट से है। मैं शॉर्टकट पढ़ाने के लिए आपके लिए आया हूँ। ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट आपको किताबों से मिल जाएगा मेरे प्यारे बच्चों। पहला क्लास मेरा शॉर्टकट का होता जो आपने लिया है, और अब मैं क्लास एकदम जो है अच्छे कॉन्सेप्ट पे, ठीक है ना। तो एक बार सब लोग जुड़ जाइए। अब मैंने आपसे कहा है कि देखो हम कम से भी कम 500 पे क्वेश्चन आता है और 1000 पे हम कलम चलाते हैं। ये हमारा आपका प्यार है, मोहब्बत है जो आप दे रहे हैं। और शनिवार और एतवार को फिर मैं बार घंटे की 24 घंटे क्लास लेके आ रहा हूँ। देखिए एक खुशखबरी और है जो मैं आपको देना चाहता हूँ। हाँ, आरआरबी एनटीपीसी, जो आरआरबी एनटीपीसी वाले छात्र हैं, एनटीपीसी का जो छात्र है 10 तारीख को, आरआरबी एनटीपीसी वाले जो छात्र हैं 10 तारीख को उनका नोटिफिकेशन आ गया है। 10 तारीख को नोटिफिकेशन, हाँ 10 तारीख को उनका जो है रोल नंबर इशू होना स्टार्ट हो जाएगा। 10 तारीख को रोज़ 8 बजे से क्लास स्टार्ट होती है। देखो ट्रिक का पहला क्लास मेरा होता है, ट्रिक का क्लास रोज़ 8 बजे शुरू होता है। लिख लो इस बात को, 8 बजे मैथ की ट्रिक, ठीक है। दूसरा क्लास मेरा शुरू होता है कॉन्सेप्ट का क्लास। कॉन्सेप्ट का क्लास मेरा 9 बजे शुरू होता है, ठीक है। 9 बजे कॉन्सेप्ट का क्लास होता है, जिसमें कि हम आपको टॉपिक पढ़ाते हैं। क्या पढ़ाते हैं बच्चों? टॉपिक पढ़ाते हैं। क्या पढ़ाते हैं सर? मैं टॉपिक पढ़ाता हूँ। टॉपिक आपका अच्छा, टॉपिक आपका जैसे वर्क एंड टाइम है, जितने भी मैथ के टॉपिक हैं, परसेंटेज है, प्रॉफिट लॉस है, वर्क एंड टाइम है, जो बढ़िया टॉपिक है सारा पढ़ाऊंगा। जल्दी से जल्दी विद्यार्थियों को जोड़ा करो यार, मज़ा जब आता है। पहला क्वेश्चन मेरे कंप्यूटर जी 500 से क्वेश्चन आता है और 1000 पे हम मार कर चलाते हैं। आपको हमारा आपका प्यार पता है ना भैया, मज़ा जब ही आता है अच्छा सिखाने के। देखिए मेरा पर्पस है आप जैसे विद्यार्थियों को सफल करना, जिसके लिए मैं बड़ी क्लास भी मैराथन क्लास लेकर आया हूँ और शॉर्टकट क्लास भी शुरू कर दी है। एक ट्रिक का क्लास शुरू कर दिया 8 बजे, 9 बजे रेगुलर क्लास शुरू कर दी है। चाहे एग्जाम आपका कोई भी हो, चाहे एग्जाम आपका एसएससी हो, चाहे एग्जाम आपका हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हो, चाहे एग्जाम आपका बैंक का हो, क्योंकि अर्थमेटिक इसमें आता है। ऑल एग्जाम की मैं बात करूँगा, ऑल एग्जाम, ठीक है। तगड़ा मज़ा आने वाला है सेशन में। जल्दी से जल्दी भाई, क्वेश्चन जब ही आता है मेरे कंप्यूटर जी 500 से पहले क्वेश्चन नहीं लाते। मैं आपको बार कहता हूँ यार, मैं रात को यहाँ खड़ा होकर आपके लिए एफर्ट लगाने के लिए आया हूँ, तो भैया कंप्यूटर जी मेरे जो है 500 से पहले क्वेश्चन नहीं आते। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। जल्दी से जल्दी क्वेश्चन, मात्र जो है 10-20 किलोमीटर दूर है कंप्यूटर जी। 500 पे आएगा पहला क्वेश्चन, 1000, अरे 500 पे ले आओ, कोई दिक्कत नहीं है। जोड़ो भाई जल्दी से जल्दी विद्यार्थियों को जोड़ो। 500 से पहले क्वेश्चन नहीं आएगा, 1000 से पहले हम सॉल्यूशन नहीं करते। हम आपको बता रहे हैं जब विद्यार्थियों को 1000 तक लेके आए और हम फिर बता रहे हैं। जय महाकाल। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ गया आपकी पे, कमरे में पहला क्वेश्चन दे दीजिए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बेसिक से शुरुआत कर दी है, 0 लेवल से पढ़ाऊंगा, फिर बड़े क्वेश्चन को आपसे उड़वाऊंगा। कार्य और मजदूरी के क्वेश्चन है। पहला सवाल आप पढ़ सकते हैं, ऑप्शन आपके सामने है। चलिए 500 हो गया, तो देखिए हमारी कमिटमेंट 500 पे सवाल की होती है और 1000 पे मार्कर की होती है। 10 आदमी किसी काम को 20 दिन में करते हैं। 10 मैन किसी काम को कितने दिन में कर रहा? 20 दिन में कर रहा। सीधा शॉर्टकट सिखाऊंगा, एक स्टेप में आंसर निकाल दोगे, ठीक बात है। 20 दिन में करते हैं, 20 लड़के उस काम को 30 दिन में करते हैं, 20 लड़के उस काम को 30 दिन में करते हैं। कुल कार्य को समाप्त करने में 5 आदमी की जगह कितने लड़के लगाए जाएँ? 5 मैन की जगह कितने लड़के लगाए जाएँ? बिल्कुल बहुत बढ़िया बात है, 5 मैन की जगह कितने लड़के लगाए जाएं? जल्दी से ऑप्शन हो गया। बहुत आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। 10 आदमी काम को देखो बच्चों, 10 आदमी काम को करते हैं 20 दिन में। आप जो सीखते हैं वो ये है, और जो मैं सिखाऊंगा सीधा डायरेक्ट एकदम 20 दिन में करते हैं। तो एक दिन में कितना काम करेंगे? एक दिन में करेंगे ये 200,
10 गुणा 20, और फिर कहता है 20 लड़के 20 बॉयज़ काम को करते हैं कितने दिन में भैया? 30 दिन में। भाई आराम से पढ़ाऊँगा मैं बात को, इस बात को समझिए। और एक दिन में कितना करेंगे प्यारे बच्चों? एक दिन में करेंगे 20 का 30 से गुणा कर देंगे, कितना आ जाएगा? 600 बॉयज़। कपड़ा माता हटा दीजिए सवाल को एक बार। हाँ देखिए, यहाँ हमारा 4G चलेगा, यहाँ पे हमारा 4G चलेगा। क्वेश्चन को कैसे उड़ा देंगे, ये बेसिक तरीका है, इसको समझ लीजिए। बेसिक तरीका है, बेसिक तरीके से हम क्वेश्चन करेंगे। ये कंसेप्ट है, बेसिक कॉन्सेप्ट है। भाई 10 आदमी काम को कितना कर रहा है? 20 दिन में कर रहा है, तो एक दिन में कितना होगा? 200 m। ठीक है, 20 आदमी कितने दिन कर रहा है? 30 दिन कर रहा है, तो एक दिन में कितना हो जाएगा? 600 भी। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, हिंदी में जैसे आप कहते हैं प्रश्नानुसार। भाई प्यार से समझिए, तसल्ली से, ठीक है। फिर शॉर्टकट पे लेके आऊँगा आपको, सीधा शॉर्टकट, ट्रिक की सॉल्यूशन, ट्रिक पे लेके आऊँगा सीधा। ट्रिक पे कैसे करते हैं, कैसे विद इन सेकेंड कैसे बनाया जाता है सवाल को। ये ट्रिक प्लस कंसेप्ट, ये कंसेप्ट है यहाँ पे, ये कॉन्सेप्ट है, और ये यहाँ पे ट्रिक है। इस बात को समझिए, ठीक है। कैसे विद इन सेकेंड करेंगे? 10 आदमी काम को 20 दिन में कर रहा है, तो एक दिन में कितना? 200 m। 20 आदमी 30 दिन में कर रहा है, एक दिन में कितना हो गया? 600 m। बात ठीक है। तो ये कितना है भैया? एक दिन ये RHS इक्वल है। ये इक्वेशन फर्स्ट हो गया, देखो ये इक्वेशन फर्स्ट हो गया, ये इक्वेशन सेकंड हो गया, ये करना पड़ता है। तो अगर आपका एक दिन ये इक्वल है, तो मैं यहाँ से रख सकता हूँ ये 200 जो b होगा वे किसके बराबर होगा? ये 200 जो m होंगे ये किसके बराबर होगा? 600 b के बराबर होगा। ये 600 b के बराबर होगा। भैया 200 m किसके बराबर हैं? 600 b के बराबर हैं। 0 से 0 काट दिया, 2 तिया कितना हो गया? 6। 1 m किसके बराबर है? 1 m आ गया आपका 3 b के बराबर। तो उसने सवाल में क्या पूछा था? उसने सवाल में ये पूछा था भैया कितना, कंप्यूटर में क्वेश्चन लेकर आइए, ये पूछा था कि 5 आदमी। तो यहाँ पे देखिए एक आदमी है, कंप्यूटर में हटा दीजिए। एक आदमी किसके बराबर है भाई? एक आदमी 3 लड़कों के बराबर है। 5 आदमी बढ़ाने के लिए इसमें किससे गुणा करनी पड़ेगी? 5 से। 5 से आप लेफ्ट में गुणा करोगे, 5 से आप राइट में गुणा करोगे। तो 5 से जब हम ये यहाँ पे गुणा करेंगे तो 5 एकम 5 ही हो गया 5 m। हमें ये पूछा था कि 5 आदमी की जगह कितना बॉयज़ रिप्लेस करना होगा। 5 आदमी की जगह कितना बॉयज़ आएगा? तो 5 तिया कितना हो गया? 15। तो 15 इज़ द आंसर, 15 बॉयज़ इज़ द आंसर। बिल्कुल सही जवाब है कि नहीं है? अब मुझे बताइए कि इस क्वेश्चन को विद इन सेकेंड मुझे उड़ाना है, काम खत्म करना है। बताइए जल्दी से, विद इन सेकेंड बता दें। ये सीखना है कि नहीं सीखना है विद इन सेकेंड क्वेश्चन को? ऐसे इतना लंबा करने का जरूरत नहीं है, मुँह जवानी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, मुँह जवानी कर सकते हैं, इस क्वेश्चन को कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? बताइए जल्दी से जल्दी, पहुँचे यार। हाँ, जय महाकाल। एकदम जो है 1000 पे पहुँचते हैं हम, एकदम शॉर्ट ट्रिक लेके आएंगे, क्वेश्चन को कैसे उड़ा देंगे, विद इन सेकेंड क्वेश्चन को कैसे उड़ा देंगे। जल्दी से जोड़ो लौंडो को यार, मजा जब भी आता है। शॉर्ट ट्रिक, शॉर्ट ट्रिक एकदम 4G शॉर्ट ट्रिक, ये शॉर्ट ट्रिक आएगा एकदम शॉर्ट ट्रिक। हाँ शॉर्ट ट्रिक आएगा भाई, जल्दी से जल्दी। मात्र 100 बच्चा दूर है, शॉर्ट ट्रिक पे ले आएंगे, गर्दा उड़ा देंगे भाई, कसम महाकाल। अरे ये काम नहीं करने का यार, उम्र बीत जाएगी, पुनर्जन्म लेना पड़ेगा। मैं सिर्फ इस बात को कहता हूँ महाकाल के आशीर्वाद से, इस जन्म में नौकरी चाहिए, अगले जन्म में चाहिए? बताइए, इस जन्म में चाहिए ना? जोड़ा लौंडो को, तगड़े तगड़े क्वेश्चन करवाऊंगा, घबराने का जरूरत नहीं है, तगड़े तगड़े क्वेश्चन करवाऊंगा। इसके बाद विद इन सेकेंड एकदम जो है, जोड़े यार जल्दी से जल्दी। हाँ, इसके बाद तगड़े तगड़े क्वेश्चन करवाऊंगा। इसको देख 1 सेकंड में यहाँ काम खत्म कर देंगे। यहाँ ये सॉल्यूशन हो जाएगी, ये सॉल्यूशन है इसका, ये कर दिया हमने मारकर, यहाँ सॉल्यूशन आ जाएगा। इतनी राम कथा नहीं गाएंगे, ये सॉल्यूशन आ जाएगा इसका, ये हम सॉल्यूशन कर देंगे। फिर बता रहा हूँ शॉर्ट ट्रिक का मतलब सर मैं यहाँ पे सॉल्यूशन कर दूंगा। ये बॉक्स सॉल्यूशन का है, ये सॉल्यूशन का बॉक्स है, बात है कि नहीं है? काम खत्म, ये सॉल्यूशन का बॉक्स है। जल्दी से जोड़ो यार लौंडो को, एकदम जो है जोड़ो जल्दी से। काय का दिक्कत है, एकदम लौंडो को जोड़ दिया करो यार, ये बॉक्स सॉल्यूशन का है। हाँ एकदम सॉल्यूशन आने वाला, गर्दा उड़ा दोगे फिर एकदम, उसी सॉल्यूशन को फॉलो करना है। जल्दी से जल्दी से यार जोड़ो, मात्र 50 लौंडे दूर हैं यार। सीधा शॉर्ट ट्रिक एकदम क्वेश्चन को उड़ाने का भैया, हम विद इन सेकेंड में एकदम उड़ा देंगे। ऐसा काम नहीं करना, देखो ये नहीं करना है, ये हमें अच्छा नहीं लगता, हम ऐसा पढ़ाना पसंद नहीं करते हैं। ये हटा दो भाई, कंसेप्ट हटा दो, अब ट्रिक पे आ जाओ। हाँ कंसेप्ट हटा दो, ट्रिक पे आ जाओ, सीधा एक स्टेप में बना देंगे। जय महाकाल। ये ले आते हैं ट्रिक को इधर, वैसे ट्रिक को इधर ले आते हैं। ये ट्रिक आ गया, जल्दी से भैया ट्रिक आ गया। ट्रिक सीखना चाह रहे हो कि नहीं चाह रहे हो? जल्दी से ट्रिक सीखना चाह रहे हो तो यहाँ पे देखो भाई,
एकदम भैया देरी नहीं होना चाहिए यार, कम से कम जो है ट्रिक सिखा देंगे, इधर जो है ट्रिक सिखा दें, जल्दी से जल्दी यार ट्रिक सीखना है, जल्दी से जल्दी, हाँ ट्रिक सीखना है, जल्दी से जल्दी बताइए, फिर अगला क्वेश्चन आप उड़ाएंगे। भाई मात्र 20 लौंडे दूर हैं यार, बुलाओ जल्दी से जल्दी लौंडों को यार। इतना दिमाग नहीं लगाने का भाई, सवाल में इतना दिमाग नहीं लगाने का, इतना काम राम कथा नहीं करने का, जल्दी से जय महाकाल। कमेटी जी एक बार क्वेश्चन को दिखाइए एक बार। कहता है 10 आदमी 20 दिन, यहां पे लिखिए 10 मैन, दिन कितना है 20 इज इक्वल टू, फिर कहता है 20 आदमी 20 लड़के, ये 20 बॉयज कितना दिन 30 दिन। कपड़े महोदय हटा दीजिए। बस 10 आदमी, कितना आदमी था रे, 10 आदमी था बॉस, कितना दिन 20 दिन, कितना बॉय था 20 लड़का था सर, कितना दिन 30 दिन, सीधा गुणा कर दीजिए। 20 और 10 का गुणा करेंगे 200, 200 m गुणा करेंगे 600, गुणा करेंगे कितना हो गया 600 भी, 0 0 कट गया, 2 से काट दिया, कितना आ गया 2 से काट दिया, 1 m बराबर किसके हो गया, 1 m बराबर हो गया 3 b के। कितने आदमी चाहिए सर 5 चाहिए, तो 5 से यहाँ गुणा, कितना लड़का चाहिए सर, कितना लड़का होगा, आदमी को रिप्लेस करना होगा, जब 5 से करेंगे तो ये 5 m हो जाएगा, 5 से गुणा करेंगे। उसने कहा आदमी 5 आदमी जो कितना बच्चा रिप्लेस करना, कितना बच्चा आएगा, तो 5 से यहाँ गुणा करेंगे, तो 5 से यहाँ भी गुणा करेंगे, 5 के कितना हो गया 15 बॉयज, सीधा 1 सेकंड के अंदर आंसर आ जाएगा। हाँ देखिए 10 आदमी 20 दिन, सीधा गुणा करिए, 20 आदमी 20 विद्यार्थी 20 लड़के 30 दिन, कंपेयर कर लिया, रेशो आ गया मैन और वोमेन का, सीधा 5 आदमी के लिए 5 से गुणा किया, 5 से गुणा। कमेटी जी अगला क्वेश्चन लेके आए, रैपिड फायर। अगला सवाल आपके सामने, जल्दी से, फिर तगड़ा सवाल लेके आएंगे, करिए जल्दी से, अगला सवाल आपके सामने बनाइए, अगला सवाल करिए प्यारे बच्चों जल्दी से। देखिए बड़े क्वेश्चन का वेट करना होगा, इसके बाद बड़े क्वेश्चन में लेके आऊँगा। 10 आदमी 20 दिन, कर दी जल्दी से, 10 आदमी 20 दिन में कोई कार्य समाप्त कर सकते हैं, जबकि 20 आदमी 20 लड़के उस कार्य को 30 दिन में समाप्त करते हैं। 10 आदमी और 20 लड़के उस कार्य को समूह को कितने दिन में कर देंगे? मेरे ख्याल से स्पीड से कर देंगे, ऑप्शन आपके सामने है, कर दीजिए जल्दी से। जल्दी से कर दीजिए, विद इन सेकेंड क्वेश्चन उठ जाना चाहिए। 10 आदमी 20 दिन, 10 मैन 20 दिन इज इक्वल टू किसके हो जाएगा भाई? आपका कितना 20 बॉय 30 दिन, 20 बॉय 30 दिन, ठीक है। और आपसे कह रहा है 10 मैन 20 बॉयज़, 10 मैन 20 बॉयज़। देखो धीरे धीरे बड़ा क्वेश्चन आएगा, कितने दिन में समूह कार्य, कितने दिन में। मुझे हटा दीजिए, ठीक है भाई। 10 आदमी 20 दिन में, 20 आदमी 30 दिन में, तो ये कह रहा है 10 आदमी 20 दिन में कितना करेंगे, 10 से 20 का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा 200 m बराबर, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा 620, 0 से 0 गया, 2 से काट दिया, 1 m बराबर है 3 b के। बात सही है। अब क्वेश्चन में दे रखा है 10 m 20 b कितने दिन में करेंगे? 10 आदमी और 20 लड़के, 10 आदमी और 20 लड़के, ये हो गया 10 मैन और 20 बॉयज़। बात को समझे? तो 10 मैन ये हो गया और ये 20 बॉयज़ हो गया, तो एक मैन कितने के बराबर है? 3 b के बराबर है। तो अब या तो आप मैन को बॉयज़ में कन्वर्ट करिए या बॉयज़ को मैन में कन्वर्ट करिए। तो हम एक मैन अगर हमारा 3 b के बराबर है तो यहाँ पे m का वैल्यू क्या रख सकते हैं? एक m का वैल्यू कितने? 3 के बराबर रख सकते हैं। तो 10 गुणा में 3 b प्लस में 20 b बराबर 10 तिया कितना हो गया 30 और 20 कितना हो गया? ये 50 बॉयज़ हो गई। बात खत्म क्वेश्चन। अब ये यहाँ पे ये क्वेश्चन कहता है, देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सीधा दे रखा है 20 बॉयज़ काम को कितने दिन में कर रहे हैं? 20 बॉयज़, ठीक है, ये बॉयज़ हैं और ये डेज़ हैं। 20 बॉयज़ काम को कितने दिन में कर रहे हैं? 30 दिन में कर रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन ये पूछता है कि 50 बॉयज़, यहाँ पे M1 D1 जो आपने कंसेप्ट पढ़ा था ना, वो बिल्कुल सीधा डायरेक्ट कर लीजिए, इन्वर्सली प्रोपोर्शन लिख दो। 20 बॉयज़ काम को कर रहे हैं 30 दिन में, तो फिर 50 बॉयज़, ये 50 बॉयज़ आ गया बच्चा, ये 50 बॉयज़ काम को कितने दिन में करेगा? 50 बॉयज़ काम को कितने दिन में करेगा? देखो 20 लड़के काम को 30 दिन में करेंगे, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है, आपने ये फार्मूले पढ़े होंगे, M1 D1 इक्वल्स टू M2 D2, ये पढ़ने का जरूरत नहीं है, ये इसका सीधा इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है। बॉयज़ कितना है 20, दिन कितने हैं 30। अब ये पूछ रहा है ये क्वेश्चन कि 10 मैन और 20, तो इसको मैंने किस में कन्वर्ट कर दिया? बॉयज़ में कर दिया। तो ये 50 बॉयज़ हो गए, कितने दिन में करेंगे? क्वेश्चन मार्क है, सीधा यहाँ पे आंसर आ जाएगा x, ये सीधा आंसर है, इसको x भी लिख सकते हो आप, ये आंसर है सीधा। 0 से 0 काट दीजिए, 5 छांग 30 और 6 दूना कितना आ गया 12,
12 डेज इज द आंसर, 12 डेज। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कमेंट में अगला सवाल लेकर आइए। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, जल्दी से बना दीजिए अगला सवाल। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, अगला सवाल उड़ा दीजिए, फिर टाइप को चेंज करेंगे, बढ़िया बढ़िया टाइप लेके आएंगे। जल्दी से अगला सवाल उड़ा दीजिए, उड़ा दीजिए। अगला सवाल आपके सामने है, जल्दी से स्पीड के साथ बनाइए अगले सवाल को। 6 आदमी 8 लड़के किसी काम को 10 दिन में कर सकते हैं। 6 मैन 8 बॉयज़ काम को 10 दिन में करते हैं, जबकि 20 आदमी 48 लड़के काम को 2 दिन में करते हैं। तो 15 आदमी 20 लड़के उस काम को कितने दिन में करेंगे? फिर टाइप को हम चेंज करेंगे। बिल्कुल सर टाइप को चेंज करेंगे, जल्दी से कर दीजिए भाई, स्पीड के साथ बनाया करो, फिर टाइप को चेंज करूंगा। बड़ा टाइप सिखाऊंगा, तगड़ा क्वेश्चन सिखाऊंगा इसका मैं जो है। हाँ, अटैक किया करो क्वेश्चन पे, कोई दिक्कत नहीं है। हमारा कंसंट्रेशन सिर्फ पढ़ाई पे होना चाहिए। हमें सिर्फ उन विद्यार्थियों को कामयाब करना है जो बच्चा कामयाब होने के लिए आया है। पहले बेसिक क्वेश्चन पढ़ाऊंगा, उसके बाद फिर तगड़ा क्वेश्चन लेकर आऊंगा। ठीक बात है कि नहीं है? चलिए, 6 आदमी 8 लड़के काम को 10 दिन में करते हैं। 6 मैन, और फिर कहता है प्यारे बच्चों 8 लड़के 8 बॉयज़ काम को कितने दिन में करता है? इनटू कितने दिन में कर रहा है बच्चा? 10 दिन में कर रहा है। इज इक्वल टू, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए बच्चों, 26 बॉयज़ 26 क्या कहता है बॉयज़ आदमी मैन हो गया, प्लस में कितना हो गया? 48 लड़के 48 बॉयज़ कितने दिन में कर रहा है? ये काम कर रहा है 2 दिन में। ठीक बात है। अब उसने ये पूछ लिया है 15 आदमी 20 दिन, 15 आदमी और 20 लड़के। आपसे एक क्वेश्चन पूछा है 15 आदमी और 20 लड़के, 20 बॉयज़ काम कितने में? हटा दीजिए कमेंट, बहुत बहुत धन्यवाद। क्या आंसर आ रहा है? 4 4 4, बहुत बढ़िया। कमेंट बहुत हटा दीजिए। 60 मैन 8 10 डेज, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे हम जो है, ये हो गया 600 m प्लस में ये हो गया 80 b बराबर 600 m प्लस 80 b बराबर हो गया है। मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 से मल्टीप्लाई, 2 चक्के 12 हो गया, 2 दूनी 4 और 1 5, m बराबर 2 अट्ठे 16, 2 चक्के 12 हासिल 1, 2 दूनी 4 1 5, 2 अट्ठे 16 और ये 2 चौक 8 1 9, ये बॉयज़ हो गया। देखें अब इसमें बॉयज़ को, इसमें एफिशिएंसी निकाल लेते हैं आदमी और बॉयज़ की। एफिशिएंसी को निकालना होता है, कंपेयर कर लीजिए। हाँ, जल्दी से एफिशिएंसी को निकालिए इसमें जल्दी से जो है। हाँ 6 है, ये 6 दे रखा है, गलत लिख दिया, ये 60 आएगा, 60 m है, 6 दे रखा है। यहाँ से देखिए ये 52 था और ये 60 है, तो m को इधर ले आएंगे, तो 60 m माइनस में 52 m बराबर 96 b और माइनस में 80 b। तो 52 में से 60 को माइनस करेंगे तो 60 में से 52 को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? 8 m बराबर 96 में से 80 को माइनस करेंगे, 96 में से 80 को, 96 में से 80 को माइनस कर दिए 6 1 16, ये आ गया 16 b। 8 से काट दीजिए बच्चा, m बराबर 8 दूनी 16 b। m बराबर कितना आ गया? m बराबर आ गया 2b। m बराबर 2b आया कि नहीं आया? देखो कंडीशन दे रखी थी, मैंने उसको सॉल्व किया, ये एफिशिएंसी आ जाती है। एक आदमी 2 बॉयज़ के बराबर है, तो हमें जो निकालना था वो ये था कि भैया 15 आदमी 20 लड़के, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पे कर सकते हो 15 मैन प्लस 20 बॉयज़। तो बेटा जो मैन है इसको बॉयज़ में चेंज कर देते हैं। एक मैन कितने के बराबर है? 2 बॉयज़ के बराबर है, तो हम कर देंगे इनटू में 2 बॉयज़, तो 15 दूना कितना हो जाता है? 30 बॉयज़ जमा में 20 बॉयज़ कितना हो गया भैया? ये हो गया 50 बॉयज़, जो हमसे पूछा था 50 बॉयज़। अब क्वेश्चन में जो आपको दे रखा है, क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप कर सकते हो। पहली कंडीशन वो कहता है बॉयज़ के लिए हम ले सकते हैं, पहले फर्स्ट से ले लो या सेकंड से, किसी से भी निकाल सकते हो। 6 मैन 8 बॉयज़ 10 डेज, तो यहाँ पे जैसे ये दे रखा है एक मैन किसके? 2b के बराबर है, तो यहाँ पे अगर हम m का वैल्यू यहाँ पे सर हम 2b रख सकते हैं। क्या रख सकते हैं? 2b। तो ये कितना हो जाएगा? 6 दूनी कितना हो जाएगा? 12, ये 12 भी हो गया, प्लस में ये 8 भी हो गया, और दिन कितना हो गया? 10। तो यहाँ से गौर से देखिए, ये 12 और 10 कितना होता है? 12 और 10 होता है 20 b। 20 बॉयज़ किसके बराबर? 10 के बराबर। मतलब यहाँ से मुझे ये मिल गया, यहाँ से चेंज कर लेंगे। जो पहली कंडीशन थी कि भाई 20 जो लड़के हैं काम को कितने दिन में कर रहे हैं? 10 दिन में कर रहे हैं। अब आपसे जो क्वेश्चन पूछा था ये 15 आदमी और 20 बॉयज़, तो मैंने आदमी को किस में चेंज कर दिया? बॉयज़ में चेंज कर दिया, तो मेरे हो गए 50 बॉयज़। तो 50 बॉयज़ काम को कितने दिन में करेंगे? तो मैंने यहाँ पे क्या लिख लिया? x दिन में, x डेज में करते हैं बेटा, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाइज है,
काट दीजिए सर, 0 से 0 काट दिया सर, 5 से काट दीजिए, 5 चौके 20। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x? 4 डेज। 4 डेज इज द राइट आंसर। किस किसका आया 4 डेज? 4 डेज बिल्कुल सही आंसर है। हाँ 4 डेज आएगा भैया, 4 डेज। 4 डेज इज द राइट आंसर। 4 डेज, 4 डेज बिल्कुल सही जवाब है। बहुत बढ़िया, दोबारा से सीख लीजिए। कमेंट महोदय एक बार क्वेश्चन को दिखाइए। ये क्वेश्चन है, ध्यान से हटा दीजिए, हटा दीजिए कमेंट महोदय। 6 आदमी हैं, 8 बॉयज है, काम को कर रहा है 10 दिन में, इंटू 10 इज इक्वल टू, एफिशिएंसी को निकालेंगे। 26 आदमी हैं, 48 बॉयज है, 2 दिन में करता है। कंपेयर कर लेंगे दोनों को, दोनों कंपेयर करके हमारा वैल्यू आ गया 1 मैन आ गया 2 बॉयज के बराबर। क्वेश्चन में पूछा है आपसे कि 15 आदमी और 20 लड़के उस काम को कितने देर में करेंगे, तो हम यहाँ पे जो बॉय मैन है उसमें 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे। 15 दूना 30 हो गया, इसको बॉयज में कन्वर्ट कर दिया सर, ये बॉयज में हो गया। तो मेरे में जो पहली कंडीशन ये भी दे रखी थी ना, 6 मैन प्लस 8 बॉयज काम को 10 दिन में करते हैं, तो इनको भी मैंने किस में कन्वर्ट कर रहा है बच्चा? बॉयज में करना है, क्योंकि बॉयज का वैल्यू मैंने यहाँ पे निकाला है, तो बॉयज में कन्वर्ट कर दिया। तो ये कितना आ गया यहाँ पे? एक देखिए, 1 मैन बराबर है 2 बॉयज के, तो 6 दूनी कितना? 12, 12 जमा 8 कितना हो गया? 20, 20 बॉयज हैं 10 के बराबर। ये देखो, ये अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिखा है 20 बॉयज हैं 10 के बराबर, 50 बॉयज कितने के बराबर होंगे? तो इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है, सीधी सा कंसेप्ट है। कमेंट महोदय अगला क्वेश्चन लेकर आइए। हाँ नेक्स्ट करिए, नेक्स्ट इस टाइप का क्वेश्चन, टाइप को चेंज करेंगे कमेंट महोदय। अगला चलिए, थोड़ा टाइप को चेंज करिए जल्दी से, टाइप को चेंज करें कमेंट महोदय। अगला चलिए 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 चलिए, नेक्स्ट चलिए चलिए, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, पीछे पीछे चलिए, एक मिनट पीछे पीछे पीछे, नेक्स्ट नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट नेक्स्ट कर लेंगे इस टाइप का, नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, बस थोड़ा टाइप चेंज कर देते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है। देखिए एक टाइप के क्वेश्चन है वो आप कर सकते हैं, पीपीटी में है। अगर क्वेश्चन आपसे नहीं होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। आप थोड़ा टाइप चेंज है, एक टाइप का क्वेश्चन जो मैंने आपको करवा दिया है वो आप सवाल कर सकते हैं, आपको पीडीएफ मिल जाएगा जैसे ही मेरा वीडियो खत्म होगा। अगर कोई भी सवाल आपसे नहीं बनता है, देखिए एक टाइप जब मैं करवा देता हूँ तो वो आपकी प्रैक्टिस के लिए भी मैंने कम से कम 8-10 सवाल मैंने कम से कम आपकी प्रैक्टिस के लिए बढ़िया बढ़िया 10-15 सवाल प्रैक्टिस के लिए दे रखे हैं, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैं वो क्वेश्चन आपको करवाऊंगा जो डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन है, ठीक बात है। बाकी क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर सकते हैं बढ़िया तरीके से, ठीक बात है कि नहीं है। चलिए ये क्वेश्चन आपके सामने है, डिफरेंट टाइप से, इस पे बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं। देखिए क्वेश्चन इस पे मैं दिखा देता हूँ, कंप्यूटर जी अगले क्वेश्चन दिखा दीजिए, इस पे कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। कौन बात है, ये देखिए क्वेश्चन, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। ये क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, ये क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। ये देखिए कितना बड़ा क्वेश्चन है, देखो 20 व्यक्ति एक 400 पन्नों की किताब को 30 दिन में छापता है, जबकि प्रत्येक पन्ने पर 15 लाइनें हैं, प्रत्येक लाइन में 20 शब्द हैं, 5 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए। बड़ी स्टेटमेंट होती है सर, ये बड़ी स्टेटमेंट होती है मेरे प्यारे बच्चों। 20 व्यक्ति एक 400 पन्नों किताब को 30 दिन में छापता है, जबकि प्रत्येक पन्ने में 15 लाइनें हैं और प्रत्येक लाइन में 15 लाइनें हैं, प्रत्येक लाइन 20 शब्द है, 5 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए। दूसरे समूह के 15 व्यक्ति 8 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए 200 पन्नों किताब कितने दिन में छाप देगा, ठीक है ना। तो डिफरेंट टाइप्स का क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। कपड़े माता क्वेश्चन को लेकर आई जल्दी से उस पर, पहले सवाल पे। तो मैं डिफरेंट टाइप्स के जो सवाल है वो आपको करवाता हूँ। हाँ हाँ पीछे नहीं, नेक्स्ट ले आइए, नेक्स्ट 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 पे, नेक्स्ट कौन सा पीछे नहीं है, आगे ले आइए कमरे महोदय, आगे आगे आगे, हाँ आगे आगे, बस। हाँ देखिए ये M1 D1 M2 D2 देखिए क्वेश्चन कहता है 20 आदमी 6 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए। तो आपने ये फार्मूले पढ़े होंगे ना, M1 D1 = M2 D2। इन फार्मूले को पढ़ने की जरूरत नहीं है, सीधा क्वेश्चन को डायरेक्ट बनाना सीख लीजिए। क्वेश्चन क्या कहता है सीधा आंसर निकाल देंगे। देखिए इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है, आपको अभी ये फार्मूले नहीं पढ़ने, जैसा मैं बताता हूँ सीखिए। 20 आदमी, यहाँ पे लिख लीजिए मैन, फिर कहता है घंटे, मैन 20 आदमी 6 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए 30 दिन, मैन डेज एंड आवर, ऐसे लिख लीजिए। आदमी कितना था सर, 20 था। डेज कितना था आपका जो है, डेज आपका जो है 30 दिन। और कितने घंटे कार्य कर रहा है सर, 6 घंटे कार्य कर रहा है, बटे में। फिर कहता है इन्वर्सली प्रोपोर्शन ले लीजिए, क्वेश्चन को डायरेक्ट करना सीखे सर, एक स्टेप में कैसे होगा। फिर कहता है 15 आदमी, सर 15 आदमी यहाँ पे लिखा। अब कहता है
8 घंटे, तो यहाँ पे सर आवर को लिखा 8 घंटे, कितने दिन करेगा, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दो, मैं क्वेश्चन मार्क लगा दो, यहाँ पे x लिख दीजिए सर, x लिख दो यहाँ पे सीधा। देखिए 20 आदमी 30 दिन 6 घंटे काम करते हैं, 15 आदमी x, ये x से मतलब या क्वेश्चन मार्क लगा दो, x लिख दो। 8 घंटे में कितने दिन का 8 घंटे काम कितने दिन में करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए इन्वर्सली प्रोपोर्शन ले आइए सीधा और वैल्यू को काटिए बड़े आसानी से, ये कट जाएगा ऐसे, 3 पंजे 15 और 3 से कट जाएगा 10, 3 ये 15 से कट गया सीधा, 15 दूनी 30, 15 दूना 30 कट गया, 2 से काट दिया, 2 चौक 8 हो गया, 4 से काट देंगे, 4 पंजे 20 हो गया और 6 पंजे कितना हो गया 30 दिन। आंसर सीधा आ गया, एक स्टेप में 30 दिन आ गया सर, नोट कर सकते हैं इस बात को, आंसर एक स्टेप में 30 दिन आ गया। कमरे बात हटाइए, देखिए आदमी, डेज और आवर, सीधा सा कंसेप्ट है। 20 आदमी हैं, 30 दिन है, 6 घंटे कार्य कर रहा है, 15 आदमी हैं, 8 घंटे कितने दिन में कार्य, हाँ कितने दिन में हो जाएगा। तो इसके लिए हमने वो फार्मूले याद नहीं करने, इन्वर्सली प्रोपोर्शन लिख दो भाई। जब भी आप इसको ऐसा लिखते हो m1 d1 h1 = m2 d2 h2, तो ये जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शन ही तो आएगा इसका, तो आप फार्मूले मत रटिए, सीधा क्वेश्चन को कर लीजिए। कमेंट बहुत अगला क्वेश्चन लेकर आइए, देखिए एक बार अगला सवाल लेकर आइए। अगला सवाल देखो, अगला सवाल आपके सामने है, बढ़िया सवाल है। 20 आदमी 6 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए 30 दिन में समाप्त करते हैं, 15 आदमी 8 घंटे कार्य करते हुए कितने दिन में समाप्त कर देंगे, जबकि पहले समूह का, अब एफिशिएंसी भी आ गई इसके अंदर, कार्य क्षमता जिसको हम कहते हैं, पहले समूह के 2 व्यक्ति दूसरे समूह के 3 व्यक्ति के बराबर हैं। पहले समूह के 2 व्यक्ति किसके बराबर है, एफिशिएंसी को भी ऐड कर दिया है। करके देखिए एक बार, ट्राई करके देखिए क्वेश्चन जो है जल्दी से। पहले समूह के 2 व्यक्ति जो है तीसरे समूह के, हाँ 3 व्यक्ति के बराबर है कार्य क्षमता। तो मैन, डेज और एफिशिएंसी, मैन, डेज, आवर और एफिशिएंसी आपकी ऐड हो गई है, ठीक है। एफिशिएंसी के बाद प्यारे बच्चों फिर क्या ऐड हो जाएगा, वर्क ऐड हो जाएगा, बस ठीक है। क्वेश्चन को देखिए जल्दी से, आप ट्राई करिए जल्दी से। सुना होता है, थोड़ा पानी थोड़ा सा गर्म सा, क्वेश्चन को देखते ही कोशिश किया करो भाई, क्वेश्चन करने कोशिश करने से ए, हाँ बहुत बढ़िया। देखो बच्चों आराम से पढ़ना है, कंसेप्ट को समझना होता है। हाँ देखो 20 आदमी 6 घंटे, भाई क्वेश्चन जो एग्जाम में आता है उस चीज़ को समझिए। 20 आदमी 6 घंटे, यहाँ पे मैन लिख लीजिए, अभी बड़ा क्वेश्चन आएगा उसको करना। देखो पेशेंस रखना होता है, मैंने आपसे पहले से एक लाइन कही है कि अगर पिक्चर आपको स्टार्टिंग में समझ में आ जाए तो उससे बढ़िया पिक्चर तो होगी नहीं, पिक्चर को देखना पड़ेगा ना, क्लास को कंप्लीट सीखना पड़ेगा। इसके बड़े क्वेश्चन जब आएंगे, जब आपको पता चलेगा कितनी मशक्कत करनी पड़ती है। भाई मैन कितना है, आदमी, मैन हो गया, उसके बाद क्या हो गया, डेज हो गया, आवर्स हो गए और ये एफिशिएंसी हो गया। क्वेश्चन कहता है 20 आदमी, तो यहाँ पे 20 मैन हो गया, इनटू डेज कितना है 30 दिन कह रहा है भाई, आवर कितने कर रहा है, प्रतिदिन 6 घंटे काम कर रहा है, एफिशिएंसी को भी ले लेंगे यहाँ पे, फिर आदमी कितने हैं, हाँ ठीक है। कंडीशन ये कहता है पहले समूह के 2 व्यक्ति, ये एफिशिएंसी है, कार्य क्षमता, एफिशिएंसी को बोलते हैं कार्य क्षमता, कार्य क्षमता बोलते हैं एफिशिएंसी को, ठीक है। पहले समूह के कितने, पहले समूह के 2 व्यक्ति दूसरे समूह के 3 व्यक्तियों के बराबर है, m1 m2 ये बराबर दे रखा है, ठीक है। अब ये कहता है दूसरे समूह के 15 आदमी हैं, डेज को निकालना है, कितने घंटे कह रहा है भाई, घंटे कह रहा है 8 घंटे। कमरे मतलब इसको हटाना एक बार जो है, देखो क्वेश्चन बिल्कुल साफ है आपके सामने, बिल्कुल एकदम क्लीन है। 20 आदमी 30 दिन 6 घंटे काम करते हैं, एफिशिएंसी का मतलब होता है कार्य क्षमता, ठीक बात है। अब इसमें एक एफिशिएंसी ऐड हो गई है, कार्य क्षमता को और ऐड कर दिया बेटा। देखो धीरे धीरे क्वेश्चन का लेवल बढ़ेगा, ध्यान से रखिए, एकदम सारे बड़े क्वेश्चन नहीं उतारूंगा, धीरे धीरे क्वेश्चन का लेवल बढ़ाऊंगा। फिर कहता है ये 15 आदमी की बात कर रहा है, कितने दिन करेगा, 8 घंटा प्रतिदिन कार्य करता हो। पहले समूह का एफिशिएंसी, दूसरे समूह का, पहले समूह 2 आदमियों की कार्य क्षमता, दूसरे समूह के, पहले समूह के 2 आदमियों की कार्य क्षमता दूसरे समूह के 3 आदमियों की कार्य क्षमता के बराबर है। इसका मतलब मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ m1/m2 बराबर 3/2, ये कार्य क्षमता आ गई, एफिशिएंसी का वैल्यू आ गया m1 m2 3/2। इसका मतलब प्यारे बच्चों ये 3 आ गया और ये 2 आ गया। एफिशिएंसी का मतलब होता है कार्य क्षमता, इनकी कार्य क्षमता की जो एफिशिएंसी वो कितनी है। बस सर इसको कैलकुलेट कर लेंगे, जहाँ पे क्वेश्चन मार के बेशक आप यहाँ पे x लिख सकते हो, ये x से हमारा दिन आ जाएगा, कितना दिन में करेगा देख लीजिए। 2 से काट दीजिए, 15 से काट दिया, 15 दूना होता है 30, 2 से 2 कट जाएगा, ठीक है। 4 से काट दिया, ये होता है 4 दूना 8 होता है और 4 पंजे होता है 20, यहाँ पे 5 बचा। 2 से काट देंगे तो बेटा 2 तिया 6 होता है, 3 तिया 2 तिया होता है, 3 तिया 9 और 9 पंजे कितना हो गया, 3 तिया 9 और 9 पंजे कितना हो गया 45, 45, 3 तिया 9 कितना आ रहा है बेटा 45 डेज, 45 डेज इज द राइट आंसर। कितना आ रहा है 45 डेज इज द राइट आंसर। कंप्यूटर में एक बार ऑप्शन दिखाना,
45 डेज इज द राइट आंसर, 45। हाँ देखिए 45 डेज, कमेंट मत हटा दीजिए, दोबारा से सुन लीजिए, बहुत प्यारा बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए पहले आपको आदमी दिया, पहले मैन दिया, फिर आपको बच्चा डेज दिया, फिर आपको आवर दिए कितने घंटे काम कर रहा है, और फिर एफिशिएंसी को दे दिया। अब इसके बाद एक वर्क और आएगा, वर्क वो ऐड हो जाएगा तो इस क्वेश्चन का लेवल और बढ़ जाएगा। तो स्टेप टू स्टेप चलेंगे। मैन, डेज, आवर, 20 आदमी 30 दिन प्रतिदिन 6 घंटे काम करते हैं, एफिशिएंसी है उसका 3। ये देख रहे हैं ना, पहले समूह का दो आदमियों का एफिशिएंसी दूसरे समूह के 3 आदमियों का एफिशिएंसी के बराबर है। ठीक है, ये 15 आदमी x 8 दिन इंटू 2 बराबर, तो m1 m2 का ये रेशो 3/2 आ गया, 3/2 कैलकुलेट कर लेंगे, सीधा आंसर। कब होता है दूसरा सवाल लेकर आइए बच्चों के लिए, दूसरा सवाल लेकर आइए, बढ़िया सवाल दिखाइए बच्चों को थोड़ा सा, बहुत बढ़िया, शानदार शानदार शानदार। देखिए अगले क्वेश्चन में ऐड हो गया है वर्क। 20 व्यक्ति का एक समूह किसी कार्य को 30 दिन में कर देता है, 6 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए पूरा करता है। 15 व्यक्ति का समूह 2 गुने कार्य को 8 घंटे में पूरा करता है, कितने दिनों में पूरा, जबकि प्रथम समूह के 3 व्यक्ति। ये हो गया कंप्लीट। अगला क्वेश्चन लेकर आइए, नहीं पिछला दिखाइए, अगला लेके नेक्स्ट करिए, नेक्स्ट ये क्वेश्चन लाइए। अब ये क्वेश्चन पे आ जाइए, बढ़िया क्वेश्चन करिए, एकदम तगड़ा क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन करिए, एकदम तगड़ा क्वेश्चन। 20 व्यक्ति 20 व्यक्ति हैं, 400 पन्नों की किताब 30 दिन में छापते हैं। भैया देखो बड़ा क्वेश्चन करोगे तो आपके अंदर क्वालिटी आएगा, और क्वालिटी आएगा तो आप आगे बढ़ोगे, ये मेरा वादा है। 20 व्यक्ति एक 400 पन्नों की किताब 30 दिन में छापते हैं, जबकि प्रत्येक पन्ने में 15 लाइनें हैं, प्रत्येक लाइन में 20 शब्द है। तो 15 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए बताएं दूसरे समूह के 15 व्यक्ति 8 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए इस क्वेश्चन को हम देखिए बड़े आसानी से करेंगे। कहता है बताइए दूसरे समूह में, जो क्वेश्चन मैंने छोड़ दिया है वो आपके लिए आसान क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन को बनाइए, बड़े क्वेश्चन को अप्रोच करने से। हाँ क्वेश्चन कहता है 20 व्यक्ति 400 पन्नों की किताब 30 दिन में छापते हैं, जबकि प्रत्येक पन्ने में 15 लाइनें हैं, प्रत्येक लाइन में 20 शब्द है, 5 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए बताइए दूसरे समूह के 15 व्यक्ति 8 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए 200 पन्नों की किताब कितने दिन में छाप देंगे, यदि प्रत्येक पन्ने में 10 लाइनें हैं और प्रत्येक लाइन में 15 शब्द हैं। तो पहले समूह के कार्य करने की क्षमता दूसरे समूह कार्य करने 3/2 है। बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से जल्दी। पिछला आसान क्वेश्चन आप कर सकते हैं, कमेंट कीजिए पिछला क्वेश्चन दिखा दीजिए, आसान क्वेश्चन था इसलिए मैंने छोड़ दिया था आपके लिए। ये आसान क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में क्या है, ये बिल्कुल मुंह जवानी आप कर दोगे। देखिए 20 व्यक्ति 30 दिन में कर रहा है, इसलिए मैंने वो क्वेश्चन जो आसान क्वेश्चन है ना वो क्वेश्चन मैं छोड़ देता हूँ। 20 व्यक्ति 30 दिन में कर रहा है, हटिए कंप्यूटर महोदय। भाई 20 ये मैन है, ये डेज है, 20 व्यक्ति काम को 30 दिन में कर रहा है, तो 15 व्यक्ति काम कितने दिन में करेगा, सीधी सी बात है। तो 15 से काट दीजिए, 15 दूना क्या होता है 30, 15 दूना 30 और 20 दूना कितना हो गया 40 दिन में करेगा। ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, जो आसान क्वेश्चन है वो मैंने छोड़ दिया है। ठीक है, आसान जो सवाल होता है बेटा वो मैंने आपके लिए छोड़ दिया है। 20 आदमी 30 दिन में कर रहा है, तो 15 आदमी कितने दिन में करेगा, x दिन में करेगा, तो 15 दूना 30 से काट दिया है। कमरे में अगला क्वेश्चन देखिए। हाँ तो ऐसे सवाल पेपर में इतने आसान सवाल नहीं आता, पेपर में ऐसे सवाल आता है जैसे ये सवाल मैंने लिखा है। ये बढ़िया सवाल है, अच्छा सवाल है, एग्जामिनेशन की डिमांड है। आप लिखोगे मैन हाँ उसी तरीके से जो मैंने अभी आपको बताया, मैन, डेज, आवर्स और एफिशिएंसी। मैन, डेज, आवर, एफिशिएंसी। यहाँ पे एक टर्म्स और ऐड हुई है जिसको हम कहेंगे वर्क। वर्क को हिंदी में कहते हैं कार्य, ये और ऐड हुई है। ठीक है, बनाइए, एफर्ट लगाइए क्वेश्चन पे, बढ़िया सवाल है, मैं फिर बार बार कह रहा हूँ। ठीक है, कपड़े बाद एक बार दिखाइए, थोड़ा सा लिखना पड़ेगा। 20 व्यक्ति कितना है 20 दे रखा है, 20 व्यक्ति 400 पन्नों किताब 30 दिन में, व्यक्ति है 20, दिन दे रखा है कितना आपको 30, आवर्स कितने काम कर रहा है 15 पन्नों किताब 15 लाइन जिसमें 5 घंटे काम कर रहा है। एफिशिएंसी क्या कहता है, एफिशिएंसी कह रहा है पहले समूह के कार्य करने की क्षमता दूसरे समूह कार्य करने से 3/2 गुना, 3/2 है मतलब 3/2, सीधा लिख दो 3/2। फिर ये क्या कहता है, जबकि पन्ने 15 लाइनें हैं और सब 5 घंटे कार्य करते हुए बताइए दूसरे समूह के 15 व्यक्ति, दूसरे समूह के 15 व्यक्ति हैं, दिन का आपसे पूछा है, ये आपसे पूछा है। और फिर यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है 15 व्यक्ति, बताइए दूसरे समूह के 15 व्यक्ति 8 घंटे की बात कर रहा है, टाइम हो गया 8 घंटा, एफिशिएंसी दे रखा है। अच्छा, अब आपको जो वर्क दे रखा है कहता है 400 पन्ने, पेज, लाइन और वर्ड। वर्क में जो दे रखा है आपको, वर्क में आपको पेज है, ये लाइन है और ये दे रखा है वर्ड।
पेज, लाइन और वर्ड। तो पहले पेज कितने हैं आपके 400 पन्ने, ये 400 पन्ने हो गए। फिर लाइन कितनी है पहले उसमें 15 लाइनें, 15 लाइनें और 20 शब्द, ठीक है। और उसके बाद फिर कहता है नेक्स्ट में 200 पन्ने, 200 पन्ने 10 लाइनें और 15 शब्द, 200 पन्ने 10 लाइनें और 15 शब्द। कमेंट मत हटा दीजिए, बहुत बहुत धन्यवाद। देखो भाई सवाल बिल्कुल आसान है इसको समझ लीजिए। ये मैन है, आदमी है, ये डेज है, ये दिन है, आवर्स, डेज आपको निकालना है, ये क्वेश्चन आपको निकालना होता है बेटा। मैंने यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दिया है जिसको आप एक्स भी मान सकते हो। ये आवर्स हैं, ये इतने घंटे काम कर रहा है, ये एफिशिएंसी है, कार्य क्षमता, वो कह रहा 3/2 एफिशिएंसी है। अब आपके सामने ये वर्क दे रखा है, ये काम चल रहा है भाई। पेज पन्ने हैं, लाइन कितनी लाइनें हैं और कितने वर्ड है, ये काम आपने करना है। तो याद रखिए ऐसे सवालों को करने का जो शॉर्ट कंसेप्ट है वो ये है कि वर्क जो आपको दे रखा है ना, ये इनवर्सली प्रोपोर्शन होगा हमेशा। वर्क हमेशा क्या होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शन होगा। इसकी हमेशा इनवर्स में गुणा कर दीजिए। जो न्यूमरेटर का वैल्यू है उसका डिनोमिनेटर, देखिए वर्क का जो हमारा वैल्यू दे रखा है, जो वर्क जो हमें दे रखा है उसकी वर्क हमेशा क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शन। तो याद रखिए जो वैल्यू हमेशा आप दे रखी है, देखिए नीचे का जो वैल्यू है डिनोमिनेटर हर में जो संख्या दे रखी है इसकी अंश में गुणा कर दो, और जो अंश में जो संख्या दे रखी है इसकी हर में गुणा कर दो, और इसको कैलकुलेट कर लो जल्दी से जल्दी कैलकुलेट करिए इसको, जो है इसको कैलकुलेट कर लीजिए जल्दी से, एक्स का वैल्यू निकालिए जल्दी से, इसको कैलकुलेट करके मुझे एक्स का वैल्यू बताइए कितना आंसर आ रहा है। जल्दी से बताइए एक्स का वैल्यू कितना आ रहा है। एफिशिएंसी दे रखी है, एफिशिएंसी दिखाइए एक बार, थोड़ा मतलब एफिशिएंसी दिखाइए। देखिए क्वेश्चन में दे रखी है पहले समूह का एफिशिएंसी दूसरे समूह का एफिशिएंसी का 3/2 भाग है, काम खत्म। पहले समूह का एफिशिएंसी दूसरे समूह का एफिशिएंसी का कितना, 3/2 भाग है। क्वेश्चन में लास्ट में देख लीजिए बच्चों, हटा दीजिए कमेंट महोदय, लास्ट में क्वेश्चन दे रखा है पहले समूह का एफिशिएंसी दूसरे समूह का एफिशिएंसी 3/2 भाग है, सीधा सीधा दे रखा है। जल्दी से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए। हाँ भाई देखो ये आदमी ये 30 दिन 5 दिन प्रतिदिन घंटे कार्य करते हो, 3 दिन करता है। पेज रखे हैं 400, 15 लाइनें हैं, 20 काम ये वर्किंग दे रखा है। आपने कुछ नहीं करना, इसमें इनवर्सली प्रोपोर्शन गुणा करना है। ये जो वैल्यू दे रखी है इसके इनवर्स में, इसको न्यूमरेटर में गुणा कर दो, इसको डिनोमिनेटर में कर दो, और जल्दी से कैलकुलेशन आप लोग करेंगे, कितना आंसर आ रहा है जल्दी से बताइए कितना आंसर आ रहा है भाई। आंसर लेकर आइए यार, इतना काम तो आपको करना पड़ेगा ना। ये जो डिनोमिनेटर की वैल्यू है इसको आप ऊपर गुणा कर दीजिए, ये जो न्यूमरेटर की वैल्यू है इसको नीचे गुणा कर, भाई कैलकुलेशन आप लोग करेंगे यार, जल्दी से बताइए। हाँ 75/8 सी ऑप्शन, कंप्यूटर वाला ऑप्शन दिखाइए एक बार, जो है 75/8 फ्रैक्शन में आ रहा है भाई, फ्रैक्शन में आ रहा है, फ्रैक्शन में आ रहा है, फ्रैक्शन में 9 से 3/8 हटाइए कंप्यूटर महोदय। बिल्कुल इसका जो आंसर आ गया कितना आ गया 75/8। अगर हम फ्रैक्शन में करेंगे तो 9 से ही 8 9 72, 9 से ही 3/8, 9 से ही 3/8 दिन। बिल्कुल सही आंसर किस किस का आया, जल्दी से बताइए किस किस का आया। दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, 20 आदमी हैं, 30 दिन काम कर रहे हैं, 5 घंटा, और एफिशिएंसी कहता है पहले समूह का दूसरे समूह का 3/2 है, ये कार्य क्षमता बोलते हैं। 15 आदमी हैं, कितना दिन करेंगे, और ये 8 घंटे काम कर रहा है, एफिशिएंसी दे रखी है। जो वर्क होता है ना, मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ, जो वर्क होगा हमारा, ये जो W1/W2 होता है ना, याद रखिए इनवर्सली, इसको ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई करके गुणा करोगे, ये हमेशा इनवर्सली विलोमानुपात होता है। जो W2 होता है उसकी यहाँ पे गुणा करेंगे, जो W1 होता है उसकी यहाँ पे गुणा करेंगे, बस इतना काम करना है। इसके बाद क्वेश्चन में कुछ नहीं बचता है, ठीक बात है। हाँ मजा आया कि नहीं आया, बिल्कुल। क्या मतलब अगला सवाल लेकर आइए, अगला बढ़िया सवाल दिखाइए, अगला सवाल दिखाइए। ये देखिए अगला सवाल बढ़िया सवाल है भाई। ऐसा सवाल करने से आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, ऐसा सवाल करने से आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, आपको मजा आएगा। कह रहा 20 मजदूर का एक समूह 200 मीटर लंबी खाई 30 दिन में खोदता है। देखिए इनकी स्टेटमेंट बहुत लंबी होती है। इसमें क्या होगा आपके, इसमें मैन होगा, मैं वही बता रहा हूँ, इसमें आदमी होंगे, मैन होगा, इसमें डेज होगा, इसमें आवर होगा, कितने घंटे काम कर रहा है, इसमें एक एफिशिएंसी होगी, ठीक है। एफिशिएंसी जो मैंने बताई कार्य क्षमता होती है प्यारे बच्चों, हम ऐसे लिखते हैं कार्य क्षमता, ऐसे हम इसको हटाएंगे, इसमें एफिशिएंसी होगी प्यारे बच्चों, और इसमें वर्क होगा, ये वर्क, ये मैंने वर्क को लिख दिया है, बात को समझिए। हाँ ये चीज़ होगी, जल्दी से बताइए। कहता 20 मजदूर एक समूह 20 मजदूर कितना दे दिया है, मजदूर 20 दे दिया है, मजदूर कितना दे दिया भैया 20 मजदूर हो गया। हाँ वर्क आपको दे रखा है, बिल्कुल एकदम 20 मजदूर दे दिया।
यहाँ लिख दीजिए 20 मजदूर। दिन कितना दे रखा है? 30 दिन। यहाँ दिन हो गया भैया 30। कितने घंटे काम कर रहा है? 6 घंटे काम कर रहा है सर। ठीक है। एफिशिएंसी क्या कहता है? जबकि दूसरे समूह के मजदूरों की कार्य क्षमता पहले समूह के मजदूरों की कार्य क्षमता का 12.5 दे रखा है। 12.5 को फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं। 12.5% है, तो 12.5 को कर देंगे। 12.5% को कितना हो गया? 12.5। ये हो गया बटे में 100 कर दो। ये हो गया 25 पंजे 125, 25 चौका 100, 5/4 आ गया। ये 5/4। ठीक है। और फिर कहता है 15 मजदूर, 15 आदमी। फिर कह रहा है एक दूसरा समूह 100 मीटर लंबी खाई खोदने में 8 घंटे। फिर देना 8 घंटे। ये दिन को तो इसमें निकालना होगा और ये 8 घंटे इसमें कह रहा है। अच्छा, अब वर्क को ले लेते हैं। जो मैं कह रहा हूँ वर्क को ले लेते हैं। वर्क बड़ा ज़रूरी है। कार्य जो हम निकालना होता है, कार्य क्या कह रहा है उसमें? कार्य कह रहा है LBH। उसमें LBH ले लीजिए, LBH। भाई जो नहर है 200 मीटर लंबी है, 200 मीटर लंबी नहर है भाई, 200 मीटर लंबी नहर दे रखी है। फिर कह रहा है 200 मीटर लंबी नहर है, चौड़ाई दे रखी है 60 मीटर, चौड़ाई दे रखी है 60 मीटर। और उसके बाद गहराई कितनी दे रखी है? 10 मीटर, गहराई 10 मीटर है। ये काम उसने करना है। फिर दूसरे ग्रुप में क्या दे रखा है? 100 मीटर लंबी खाई है, 100 मीटर लंबी खाई है, गुणा में ब्रेथ कितना दे रखा है? 100 मीटर लंबी खाई दे रखी है और कितने को देता है? 8 घंटे। नहीं, चौड़ाई दे रखी है 25 मीटर, 25 मीटर चौड़ाई है। और उसके बाद फिर क्या दे रखा है? 14 मीटर गहराई दे रखी है, 14 मीटर गहराई। चलिए कपड़ा महोदय हटाइए। देखो बेटा, ये सवाल है आपके सामने जो मैंने लिख दिया है। सवाल ये कहता है 20 आदमी हैं, आदमी 20 दे रखा है, दिन है 30, 6 घंटे प्रतिदिन काम कर रहा है। एफिशिएंसी दे रखी है 12.5। ये एफिशिएंसी है, मैं यहाँ बता देता हूँ। ये एफिशिएंसी है, एफिशिएंसी 12.5 दे रखी है। 12.5% का मतलब मैंने इसको फ्रैक्शन में चेंज कर दिया। 12.5 का मतलब होता है ये दशमलव को हटाया बटे में 100 हो गया। ये काट देंगे 12.5%। 12 से 1/2 सीधी सी बात है। 25 पंजे 125, 25 चौका 100, 5/4 आ गया। 5/4 आ गया। 5/4 का हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया, एफिशिएंसी आ गया। ठीक है। ये 15 है, ये 2, ये निकालना है। 15 आदमी हैं, मजदूर मतलब जो है कितना दिन में करेंगे? 8 घंटा प्रतिदिन कार्य कर रहे हैं। 4 इसका एफिशिएंसी, ये 5/4 इसका एफिशिएंसी हो गया। अच्छा, जो काम करना, जो खाई जो खोदनी है उसका लंबाई दे रखा है 200 मीटर, चौड़ाई, बी का मतलब ब्रेथ होता है चौड़ाई, ये लंबाई है। हिंदी में इसको कहेंगे लंबाई, इसको लंबाई कहेंगे, इसको चौड़ाई कहेंगे और इसको कहेंगे गहराई। ये गहराई है। तो लंबाई दे रखा है 200, चौड़ाई, ये काम करना है। वर्क का मतलब होता है ये कार्य करना है। चौड़ाई का मतलब 60 और इसका मतलब 10। बात को समझिए। दूसरा समूह जो है 100 मीटर लंबाई, चौड़ाई 25 मीटर, ये 14 मीटर दे रखा है। तो मैंने आपको ये बताया था कि बस इसको इन्वर्सली गुना कर दीजिए, ऐसे एरो गुणा। जल्दी से इसको कैलकुलेट करके मुझे आंसर बताइए, कितना डेज आंसर है। जल्दी से कैलकुलेट करिए, जल्दी से कैलकुलेट करिए इसको। यहाँ पे x लिख सकते हो, इसको x बराबर कितना डेज आया। भाई कैलकुलेशन आप लोग करेंगे, जल्दी से मुझे बताइए कितना आया। स्पीड फास्ट, कैलकुलेशन आप लोग करेंगे, जल्दी से बताइए, जल्दी से जल्दी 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 से। जल्दी से। अच्छा, वो 12.5%। कंप्यूटर जी महोदय एक बार क्वेश्चन को दिखाना। वो कहता है दूसरे समूह के व्यक्ति, दूसरे समूह के मजदूरों की क्षमता पहले समूह के मजदूरों की क्षमता का कम दे रखा है। तो कम दे रखा है तो इसको हटाइए, कम दे रखा हटाइए, कोई दिक्कत नहीं। कंप्यूटर महोदय हटाइए। अगर ये कम देता है तो कम, कोई दिक्कत नहीं है। कम देता है तो 100 में से निकाल दीजिए भैया। 100 में से 12.5%, ये 100 दे रखा है ना, 100 में से 12.5% निकाल दीजिए। 12.5 निकाल देंगे तो 5 आ गया। 100 में से निकाल दिया। अगर कम दे रखा है, ये कम कह रहा है ना, तो कम कह रहा है तो इसमें से निकाल दीजिए। ये 10 में से 5 निकाल दिया, 5 हो गया। यहाँ पे क्या बचा? 9। 9 में से 2 गया, 9 में से 2 को निकाल दिया, 9 में से 2 गया, 7 बचा। और यहाँ पे कितना आ गया? यहाँ पे 9 में से 1 गया, 9 में से 1 गया कितना? 87.5 आ गया ना। बात को समझिए। अगर वो कम कहता है तो 100 में से इसको माइनस कर दो। अगर वो ज़्यादा कहता है तो 100 में इसको, देखिए कम कहता है तो माइनस कर दो, ज़्यादा कहता है तो प्लस कर दो, काम खत्म। भाई कम कहता है तो माइनस कर दो, ज़्यादा कहता है तो 100 में इसको प्लस कर दो। तो 87.5 आ गया बटे में, अब परसेंटेज दे रखा बटे में 100 कर दीजिए। इसको कैलकुलेट कर लीजिए सीधा सीधा। हाँ कैलकुलेट कर लीजिए इसके बटे में। यहाँ दशमलव को भी हटाओगे तो यहाँ 100 आ जाएगा। इसको कैलकुलेट कर लीजिए, काटिए इसको जल्दी से जल्दी। 87.5 और बटे में इसको काट दीजिए जल्दी से, कितना आ जाएगा? हाँ कितना आ जाएगा? काटिए इसको। 8/7,
8/7 कितनी बार जाएगा, काट दीजिए इसको, 8/7, ये 8/7, यहाँ पे 8/7 लिखिए, दिस इज 8/7, 87.5। हाँ भाई कम कह रहा है तो इसको 87.5 आ जाएगा ना, 87.5 कम कह रहा है तो 100 में से माइनस कर देंगे, 87.5 आ गया। 87.5 को फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं, तो परसेंटेज दे रखा है तो बटे में 100 कर दीजिए। 87.5 फ्रैक्शन में दे रखा है तो बटे में 100 कर दीजिए। अब दशमलव है तो इसको हटा दीजिए 0 और इसको कैलकुलेट कर दीजिए। जब इसको आप काटोगे तो वैल्यू आ जाएगी आपकी 8/7। ठीक है, काट के तो 8/7 यहाँ पे एफिशिएंसी आपकी आ जाए, क्योंकि वो कम कह रहा है। अगर वो ज़्यादा, देखिए वो कहता है 12.5% तो 12.5% सीधा 12.5% मतलब 12.5 बटे में 100 कर देंगे। अगर वो कहता है कम तो इसमें माइनस कर देंगे 100 में से, अगर वो कहता है ज़्यादा तो इसमें प्लस कर देंगे। ठीक बात है कि नहीं? हाँ, कितना आंसर आया जल्दी से बताइए, कितना आंसर आया जल्दी से बताइए, आंसर बताइए कितना आया, जल्दी से आंसर बताइए, कितना आंसर आ रहा है, कितना आंसर आ रहा है। ऑप्शन दिखाइए कमेंट में, ऑप्शन दिखाइए एक बार जल्दी से। आपके पास ऑप्शन है 10, 12, आपके पास ऑप्शन है 10, 12, 10, 12, 10, 12, 24, 36। ऑप्शन में यहाँ पे लिख देता हूँ, कमेंट में हटाइए एक बार, A, B, C और D, 10, 12, 24 और 36। जल्दी से देखिए क्या आंसर आ रहा है आपका, 10, 12, 10, 12, 24, 36। जल्दी से जल्दी कितना आ रहा है, 12। भाई आपने एफिशिएंसी में ये समझना, अगर कम दे रहा तो 100 में से माइनस कर दो, ज़्यादा दे रहा तो 100 में प्लस कर दो, सीधा एकदम जो है। हाँ 10, 12, जल्दी से बताइए क्या आंसर आ रहा है, 12, 12, 12, 12। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा 7/8 होगा, कितना, जल्दी से जल्दी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। 12, 12, 12, अच्छा 7/8। ओके ठीक है, ओके ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, 7/8 समझ गए हम बात को। ठीक है चलिए हमने बात, कितना आ गया, 7/8 हो जाएगा, समझ गए हम बात को जल्दी से। हाँ कितना आंसर आया, द राइट आंसर, व्हाट इज द राइट आंसर, द राइट आंसर इज, व्हाट इज द राइट आंसर, द राइट आंसर इज 12 इज द राइट आंसर। कमेंट महोदय, ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए हटा दीजिए कमेंट महोदय, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए एक क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए कमेंट महोदय, क्वेश्चन देना आपको जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन, नेक्स्ट बढ़िया क्वेश्चन दीजिए थोड़ा सा, नेक्स्ट। हाँ ये क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए है, बढ़िया क्वेश्चन है। ठीक है, ये होमवर्क के लिए क्वेश्चन है आपका, बढ़िया क्वेश्चन है, आप होमवर्क में करेंगे, होमवर्क में ये क्वेश्चन करेंगे। ठीक है ना, आज के लिए इतना ही। कॉन्सेप्ट आपको कैसा लगा, मजा आया कि नहीं आया। क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए मैंने बताया, जो 10 विद्यार्थी क्वेश्चन को करके लेकर आएगा, 10 स्टूडेंट, जो 10 स्टूडेंट क्वेश्चन को करके लेकर आएगा उसका हमारी तरफ से चॉकलेट गिफ्ट होगा। ठीक है, और शनिवार को मैं बड़ा क्लास आपके लिए लेकर आ रहा हूँ ज्योमेट्री और मेंसुरेशन पे, उस क्लास को देखना मत भूलिए। ठीक है, और अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ लेकर आएंगे, तो टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, बिल्कुल एकदम अड्डा 247 के साथ बने रहना है। 8 बजे हम ट्रिक का क्लास लेकर आएंगे, कल नंबर सिस्टम बहुत तगड़ा ट्रिक लेकर आएंगे, और उसके बाद फिर यहाँ पे जो क्वेश्चन है, जो बचे हुए क्वेश्चन, उन सवालों को करेंगे जबरदस्त कॉन्सेप्ट के कारण, जबरदस्त कॉन्सेप्ट से, तो चिंता करने का जरूरत नहीं है। शनिवार और एतवार को ज्योमेट्री और मेंसुरेशन बिना फार्मूले के एक ही रात में खत्म कर देंगे, और इन क्वेश्चनों को प्रैक्टिस करते रहना है बेटा, अच्छे सवालों को प्रैक्टिस जरूर करना, बिल्कुल याद रखिए एकदम, महाकाल का आशीर्वाद से बिल्कुल एकदम। जो क्वेश्चन मैं आपको देता हूं होमवर्क में, जो 10 क्वेश्चन बिल्कुल सही करके लेके आएगा बेटा, उसको हमारी तरफ से चॉकलेट, 10 सवाल जब मैं देता हूं होमवर्क का, वो जो बच्चा करके लेगा हमारी तरफ से उसको गिफ्ट दिया जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत। कल फिर मिलते हैं एक जबरदस्त कॉन्सेप्ट के साथ आप लोगों के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल। Subscribe Adda 24/7 and press the bell icon.